आप देख सकते हैं मैं किधर खड़ा हूँ और मेरा ये घास कितना मेरे ऊपर जा रहा है। या फैज़ान भाई देख सकते हैं कि मेरी हाइट से कम 3-4 फुट ये घास ऊपर है जी। आपको अगर मैं दिखा सकूँ तो, क्लियरली समझा सकूँ तो। तीसरी हाइट वाला है जो दरमियान में कटा, 1 एकड़ बड़ा है, तकरीबन 6 कनाल दरमियाने, तीसरा 2 कनाल से छोटे हैं। तो ये 2 एकड़ जो है बुत्था आप देख सकें करीब से, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसने बुत्था कितना मारा है। ये अनकाउंटेबल इसका वो है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 गिनने तो इसे बाहर हैं जी। इसके 50 एक तो होंगे तकरीबन आम बुत्थे पे, ऑन एवरेज 50 टिलर्स तो हैं इसके। जैसा कि आप देख सकते हैं, उसकी सेहत देख लें जी, ग्रीन लीव्स देख लें इसकी ज़रा फुल चेक कर लें आप, पत्ते का साइज़ चेक कर लें आप। सुपर नेपियर ग्रास की कलमें लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता करें और अपना ऑर्डर बुक करवाकर अपने पते पर कलमें हासिल करें। ये आप देख रहे होंगे इसकी हाइट, मैं दूसरे प्लॉट से खड़ा होकर बना रहा हूँ, तो आपको क्लियर हो जाएगा इसका विजन कि ये कितनी हाइट है इसकी। भाई आखिर में कटा है ये 2 कनाल जो है तकरीबन 1 बीघा, ये आखिर में कटा है। ये निस्बतन छोटा है क्योंकि फेज़ वाइज कटाई होती है ना, तो ये फेज़ वाइज उसमें छोटा। देख सकते हैं फैज़ान भाई, इसकी लीफ साइज़ मैंने फुल मैग्नीफाई करके आपको दिखा रहा हूँ कि ये लीफ साइज़ जो है जी इसका इतना ब्रॉड है माशाल्लाह। तो ये इसकी एग्जैक्ट पोजीशन है जी। तो बुत्था भी आप देख सकते हैं इसका, बड़ा हेल्दी उसका प्लांट वो बुत्था है।